अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सर्दी, खांसी और फ्लू ने तंग कर दिया है तो ट्राई करेंगे फास्ट रिलीफ विंटर स्पेशल कावा। ये 100% नेचुरल, हर्बल और घरेलू इंग्रेडिएंट से तैयार होता है जो सर्दी, खांसी में फौरी राहत, गले की बलगम को कम करता है, चेस्ट कंजेशन को रिलीव करता है, इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करता है, बिना दवा बिना केमिकल्स। ये हर्बल कावा काढ़ा हर घर में मौजूद मसालों से बनता है और विंटर के लिए बेस्ट इम्यूनिटी बूस्टर है। तो इसमें बहुत ही इजी मसाले डाले जाएंगे जो सिर्फ घर में हर घर में मौजूद होते हैं, जिसमें अदरक, लौंग, गुड़ और शहद शामिल है। ये कावा बहुत ही आसान है बनाने में भी। अब हम अदरक लेंगे। एक अदरक ले लें आप छोटे साइज़ का। अदरक सिर्फ मसाला नहीं बल्कि कुदरत का ज़बरदस्त तोहफ़ा है। सर्दी, खांसी और गला ख़राब हो सबसे पहले याद आता है अदरक। अदरक जिस्म को गर्मी देता है, चेस्ट की बलगम को कम करता है, खोलता है, धीरे धीरे निकालता है बलगम को। इसमें मौजूद नेचुरल इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ गला दर्द और फ्लू के सिम्टम्स को कम करते हैं। हम जो हैं इसे की बुनाई करेंगे अदरक की। सर्दी के मौसम में रोज़ाना थोड़ी सी अदरक का इस्तेमाल इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, इसलिए हम इस कहवे में ताज़ी अदरक शामिल कर रहे हैं ताकि सर्दी, खांसी और फ्लू फौरी राहत मिल जाए। अगर आप भी बिना दवा घरेलू नेचुरल इलाज चाहते हैं तो ये ज़रूर इस्तेमाल करें। अदरक की बुनाई सबसे अहम प्रोसेस है। हम हल्का सा भून लेंगे। ये स्टेप बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि बुनाई से अदरक की तासीर और भी गर्म हो जाती है। जब अदरक आग से टच होता है तो उसके अंदर मौजूद कुदरती ऑयल रिलीज़ होता है जो सर्दी, खांसी और चेस्ट इन्फेक्शन के लिए फ़ायदेमंद होता है। बुनाई बहुत प्रोसेस अहम है। इसके बाद आपने भून लेना, उसके बाद इसका ऊपर से छिलका उतार दें। बुनाई से अदरक का तीखापन बैलेंस हो जाता है और ये कहवे के लिए ज़्यादा असरदार बन जाता है। सर्दी का मौसम में ये बुनाई और अदरक गला ख़राब और जमे हुए बलगम को तोड़ने में मदद करती है। आराम से भूनें ताकि उसकी शिफा बरकरार रहे। आग आप देखिएगा ये कहवा कैसे फौरी राहत देता है। उसके बाद इसे आप बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लें। आप इसे पीस भी सकते हैं, इसका पेस्ट बनाकर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ इसे कट करूँगी और बारीक बारीक कट करके और इसे कहवे में ऐड करूँगी। ये भी बहुत इजी प्रोसेस है, जल्दी से कट हो जाता है। जैसे ही भुना हुआ होता है तो इसमें शिफा भी ज़्यादा होती है। देख लें इसी तरह आप बारीक बारीक कट कर लें, बहुत ही ज़्यादा बारीक भी ना करें। अब आप गुड़ ले लें और गुड़ को उसको भी अच्छे से काट लें छोटे से स्लाइसेस में ताकि गुड़ जल्दी से मिक्स हो जाए। आपने ज़्यादा गुड़ नहीं लेना। हम 1 कप कहवा बनाएंगे तो उसमें थोड़ा गुड़ ही इस्तेमाल होगा। गुड़ को अब हम रख लेंगे अपने पास। और हम एक पैन लेंगे। पैन में हम 2 कप पानी के ऐड करेंगे। इसे अच्छे से बॉईल आने तक इसे बॉईल आने देंगे। जब पानी अच्छे से बॉईल हो जाए तो हम इसमें दूसरे इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे जो बहुत आसानी से हर घर में मौजूद होते हैं। अब हम इसमें डाल रहे हैं अदरक। अदरक जिस्म को गर्म करता है, बलगम को तोड़ता है और सर्दी और फ्लू से बचाव में मदद देता है। अदरक का जायका भी बहुत अच्छा होता है जो इस कहवे की शान है। इस कहवे में ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे और इसे अच्छे से बॉईल आने तक इसे पकाएंगे। अदरक
के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। अब बॉयल आ चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे लौंग। लौंग गला दर्द को सुकून देती है, खांसी से के जर्म से लड़ती है और सांस की नालियों को साफ करती है। लौंग आप एक भी ऐड कर सकते हैं, आप ज़्यादा ऐड ना करना चाहें तो एक लौंग ऐड कर लें। जायके में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, सेम रहेगा और रिलीफ भी देगा। अब हम इसमें देसी अजवाइन ऐड करेंगे, हाफ टेबल स्पून से भी कम, और थोड़ी सी एक चुटकी हम इसमें हल्दी की ऐड करेंगे। हल्दी की अपनी बहुत सारी खसूसियत होती हैं, दर्द से रिलीफ देती है। और अब इसमें हम एंड में ऐड करेंगे गुड़, जो हमने पीस लिया था। ये सिर्फ मिठास नहीं देता बल्कि गले को कोट करता है, खांसी सी जलन को कम करता है और इम्यूनिटी को नेचुरली स्ट्रॉन्ग बनाता है। जब ये तीनों कहवे में उबलते हैं तो उनकी कुदरती खूबियाँ पानी में घुल जाती हैं, जो पीने के बाद फौरी राहत महसूस होती है। इसलिए ये कहवा सर्दी, खांसी और फ्लू के लिए बिना दवा बेहतरीन घरेलू इलाज है। इसे बॉयल आने तक पकाएंगे अच्छे से, ताकि तमाम इंग्रेडिएंट्स की जो प्रॉपर्टीज़ और उनकी खसूसियत है वो पानी में मिक्स हो जाएं। इसे बॉयल आने तक पकता रखेंगे। इसे बॉयल आने में ये कहवा बहुत ही आसानी से बन जाता है, 5 से 10 मिनट में कहवा तैयार हो जाता है। लेकिन आपने ये कहवा ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, आप इसे 1 2 से 3 चम्मच इस्तेमाल कर लें, वो भी काफ़ी रहेंगे आपकी रिलीफ देने के लिए। अब इसमें हम लेमन ऐड करेंगे, उसका रस, और इसे पकने देंगे। हमारा कहवा तैयार होने वाला है, बस थोड़ा ही वक्त रहता है। जैसे ही हमारा कहवा तैयार हो जाएगा हम इसे कप में निकाल लेंगे। आप इसे गरम गरम पिएं, ज़्यादा रिलीफ देगा। इसमें और किसी चीज़ को डालने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल आपके लिए काफ़ी रहेंगी इंग्रेडिएंट्स। इसकी भाप से ही आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि इसके अंदर कितनी शिफा छुपी है। ये सिर्फ एक ड्रिंक नहीं बल्कि सर्दी, खांसी और फ्लू के लिए कुदरत का तोहफा है। हर घूंट जिस्म को गर्म कर देता है, गले को सुकून देता है और जमे हुए बलगम को धीरे धीरे खोलने में मदद करता है। सर्दी के मौसम में जब गला ख़राब हो, ये जिस्म में थकन हो तो महसूस हो, तो ये कहवा फौरी रिलीफ देता है। अब हम अच्छे से तैयार हो चुके कहवा आहिस्ता आहिस्ता कप में डाल रहे हैं। इस देखें, एक कप हमने तैयार कर लिया है। अब हम इसमें शहद ऐड कर देंगे, हाफ टेबल स्पून। शहद का कुदरती जायका बल्कि शिफा भी देता है। शहद गले को कोट करता है, खांसी की जलन को कम करता है। इसके अंदर मौजूद नेचुरल एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ फ्लू और इन्फेक्शन को धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, कम करते हैं और इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, कहवा पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।